और जब यहाँ आए हो तो तुम्हें काम करना ही पड़ेगा। तो सर ऐसा वो काम करा रहा है बच्चों से, छोटे छोटे जो बच्चे, जो छोटे छोटे बच्चे जो तराई करने लागे, तराई मार रहे हैं, ये बच्चे तराई करने लागे, जिस बच्चे तराई मार रहे हैं, तो इससे क्या तुम यहाँ से उठा के वहाँ डाली, क्यों नहीं डालते हो? तो वो डर के मारे और मान नहीं देगा, डर के मारे बच्चे डालते ही बंद का मंजूर बना के, भाई हमको मंजूर तेरे से मंजूर है, लेकिन तू बंद का मंजूर हमको बंदी बना के काम करा रहा है, तो हम लोग बंदी बन के काम कर रहे हैं। कोई करना है तो तेरे ऑर्डर में हम फंसे पड़े हैं, तो हमको काम करना ही करना है।